अगर आप छोटे बच्चों को लेकर परेशान हैं, उनकी सर्दी, खाँसी, ज़ुकाम को लेकर परेशान हैं, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लेकर आए हैं बहुत ही शानदार देसी नुस्ख़ा, देसी रेसिपी जिसे हम बताएँगे तो बच्चों को सर्दी, खाँसी, ज़ुकाम में बहुत ही शानदार आराम मिलेगा। जो बच्चों के छाती में कफ जमा हो जाता है, नाक में कफ जमा हो जाता है, जो सीने में खड़खड़ होती है, बहुत ज़्यादा उन्हें दर्द भी होता है जिससे बहुत रोते हैं, परेशान करते हैं बच्चे। उनके लिए बता रहा हूँ बहुत ही शानदार रेसिपी। पहले बताऊँगा 1 साल के बच्चे के लिए जो 1 साल के बच्चे हैं, 1 साल से थोड़ा कम हैं। आप क्या करेंगे सरसों का तेल लेंगे और अजवाइन लेंगे और लहसुन की कलियाँ लेंगे। वो सरसों के तेल में उन लहसुन और अजवाइन को डालकर इतना पकाएँगे, अच्छी तरह से पका लेंगे। उसके बाद जब वो पक जाए तो उसे छान लेंगे, छानने के बाद उस तेल से बच्चे की पूरी बॉडी की मसाज करेंगे आप। जो छोटा बच्चा है, जो 1 साल का है, 1 साल से कम का है। उसके बाद आप क्या करेंगे, एक पान लेंगे, बड़ा-सा पान लेंगे, उस पे सरसों का तेल लगाएँगे और तवे